नमस्कार, मैं रितेश कुमार बोल रहा हूँ। मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप कंसल्टेंट, बिजनेस कोच और आपका फाउंडर ऑफ ए प्लस एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन। आज बात करेंगे डी फार्मेसी में मिक्सचर का। मिक्सचर क्या है? इज अ लिक्विड मेडिसिन फॉर इंटरनल यूज ऑफ विच सेवरल डोजेज आर contained in one bottle. And draught, it is a liquid medicine for internal use which contain only single doses. दोनों में दिख रहे हैं क्या? मिक्सचर क्या है वो सेवरल डोजेज होगा और ड्राउट क्या है सिंगल डोज होगा। एडवांटेज ऑफ मिक्सचर, दे आर क्विकली इफेक्टिव देन सॉलिड डोज फॉर्म. Absorption of drugs is faster as compared to other format like a tablet and capsule. Some substances can be stable in liquid form. Some substances are more effective